ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਵੀਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਨਵਾਂ ਸੁਨੇਹਾ, ਕਾਇਮ ਰਹੀਏ ਜੀ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹੀਏ, ਰਾਜੀ ਰਹੀਏ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹ 'ਚ ਰੱਖੀਏ। ਅੱਜ ਬੜਾ ਪੇਨ ਸੀ ਸਿਰ ਵਿੱਚ, ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਬੈਠਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਸਿਹਤ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਰ ਲੈਣਾ ਯਾਰ। ਸਵੇਰੇ ਦਰਦ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਹਟ ਜਾਂਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰਹੇਗਾ? ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਹੁੰਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਵੇਰੇ ਹਟ ਜਾਂਦਾ, 2 ਘੰਟੇ, 4 ਘੰਟੇ, 8 ਘੰਟੇ, 10 ਘੰਟੇ, ਮਾਈਗ੍ਰੇਨ ਹੋਵੇ 24 ਘੰਟੇ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਹਟ ਗਿਆ, ਭੁੱਲ ਪਲ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਈ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਦਿਨ ਵਿੱਚ, ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਅਤੇ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਹ ਵੀ ਕਰ ਹੀ ਲਈਏ। ਨਵੀਂ ਸਵੇਰ ਦੇ ਨਵੇਂ ਸੁਨੇਹੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵੀਡੀਓ ਸੁਣਨੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਚੇਤਾ ਕਰਾ ਦਿਆ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਮਰੀ ਬੜੀ ਵੀਕ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਤਸ਼ਾਹ ਨਾ ਮਰੇ, ਇਹ ਯਤਨ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਆਪ ਲੈ ਕੇ, ਇਹਦੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਜੀਓ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਪਲ ਦਾ ਆਨੰਦ ਲਓ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਬਦਲੋ। ਜਿਵੇਂ ਗੁਆਂਢ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਇਆ, ਇਸ ਘਰ ਵਾਲੀ ਔਰਤ ਵੇਖੇ ਵੀ ਗੁਆਂਢੀ ਨਵੇਂ ਆਏ ਨੇ, ਛੱਤ 'ਤੇ ਜਾਇਆ ਕਰੇ, ਚੁਬਾਰੇ 'ਚੋਂ ਵੇਖਿਆ ਕਰੇ, ਗੁਆਂਢਣ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋ ਕੇ ਸੁੱਕਣੇ ਪਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਦੂਰੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਰੇ ਵੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਤਾਂ ਹੋਏ ਨਹੀਂ, ਕੱਪੜੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਤਾਂ ਹੋਏ ਨਹੀਂ। ਰੋਜ਼ ਵੇਖਿਆ ਕਰੇ, ਇਹਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਧੋਣੇ ਆਉਂਦੇ, ਗੁਆਂਢਣ ਨਵੀਂ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ, ਇਹਨੂੰ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਧੋਣੇ ਆਉਂਦੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ, 2 ਦਿਨ, 10 ਦਿਨ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਧੋਇਆ ਕਰੇ, ਉੱਪਰ ਚੁਬਾਰੇ 'ਚ ਜਾਇਆ ਕਰੇ, ਵੇਖਿਆ ਕਰੇ ਵੀ ਮੈਲੇ ਜੇ ਲੱਗਦੇ, ਦਾਗ ਲੱਗਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ, ਦੂਰੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਰੇ, ਦਾਗ ਜੇ ਲੱਗਦੇ, ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ, ਨਿਖਰੇ ਨਹੀਂ। ਮਹੀਨਾ ਲੰਘਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹ ਚੁਬਾਰੇ 'ਚ ਆਈ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਕੱਪੜੇ ਸਾਫ਼ ਨੇ, ਖੋਰੇ ਸਾਬਣ ਬਦਲ ਲਿਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟੈਕਨੀਕ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਧੋਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਕੁਛ ਤਾਂ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਬੜੀ ਵੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਈ ਵੀ ਅੱਜ ਇਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਸਾਫ਼ ਨੇ। ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਦੱਸਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਨਿਖਰਦੇ, ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਨਿਖਰਦੇ, ਉਹ ਅੱਜ ਫੇਰ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਧੋਤੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਗੁਆਂਢਣ ਨਵੀਂ ਆਈ ਹੈ ਕਿਰਾਏਦਾਰ, ਅੱਜ ਸਾਫ਼ ਲੱਗਦੇ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ, ਭਾਗਵਾਨ ਨੇ ਅੱਜ ਨਾ ਮੈਂ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਉੱਠ ਪਿਆ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਫੇਰ? ਕਹਿੰਦੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਸੀ, ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਥੱਲੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਾਲਟੀ ਚੁੱਕੀ, ਅਖਬਾਰਾਂ ਲਈਆਂ ਅਤੇ ਕਰਕੇ ਸਾਫ਼, ਅਤੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਚੁਬਾਰੇ ਦੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਤੇ, ਲਿਸ਼ਕਾ ਉੱਤੇ ਜਿੰਨੇ ਦਾਗ ਸੀ ਧੋਤੇ, ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਦਿਸਦਾ। ਕਹਿੰਦੀ, ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਾਫ਼ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਰੋਜ਼ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਹੀ ਮੈਲੇ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਇੱਧਰ ਵਾਲੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਸੀ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਵੇਖਦੀ ਸੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦਾਗ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ੀਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦਾਗ। ਕੱਪੜੇ ਤਾਂ ਸਾਫ਼ ਸੀ, ਦਾਗ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਸ਼ੀਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਪਏ ਹੋਏ ਸੀ, ਗਲਾਸ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ।
कई बार ना इधरों साफ करने की लोड़ होती है, उधर सारा कुछ ठीक ही होता है। मैं जिवें कहना हुन्ना जिस तरह का नज़रिया होवेगा उवें दा ही सब कुछ तुहानूं नज़र आवेगा। हर बंदे का नज़रिया जिंदगी नूं वेखण दा, कुदरत नूं वेखण दा, फुल्लां नूं वेखण दा, कुत्तियां नूं वेखण दा। कुत्ते नूं वेखण दा एक बंदा नज़रिया है कुत्ता, एक बंदे का नज़रिया है मेरा फैमिली मैंबर, ये मेरी धी, मेरा पुत वर्गा, मेरा बच्चा। अपने डॉग नूं इन्ना प्यार करदे ने, एक लई उह कुत्ता है, एक लई उह मैंबर है। आपो अपना नज़रिया, एक दा मां प्रति नज़रिया होर है, एक दा होर है, एक दा देश प्रति नज़रिया होर है, एक दा होर है, एक दा हवावां प्रति, दरियावां प्रति, कुदरत प्रति, प्रति नेचर प्रति नज़रिया होर है, एक दा होर है। कई बार सानू ही अपना नज़रिया ठीक करने की लोड़ होंदी है, साडे वाले शीशे ही साफ करने की लोड़ होंदी है। हुण बंदे की बुखार चढ़न करके जबान बड़ी कौड़ी होवे, कड़वाहट होवे, कोई चीज़ स्वाद ना लगे, तो आखे किसी चीज़ च टेस्ट नहीं, किसी चीज़ च टेस्ट नहीं। प्रॉब्लम टेस्ट की है कि वो अपनी जबान की है। खाने दे विच ते टेस्ट हुंदा ही है, कोविड हुंदा सी जदों करोना, मैं भी नोट की है समैल ही नहीं सी कोई आउंदी, जिहड़ी भी चीज़ मैं खांदा सी सब ने नोट किया होना कोई स्वाद नहीं सी आउंदा, भी यार इहदे च की टेस्ट है, इहदा टेस्ट है नहीं सी। हुण खाने का टेस्ट नहीं सी गया, मेरा टेस्ट गया, साडा टेस्ट गया। बड़े बंदे अमेरिका विच बैठे ने, कनेडा च बैठे ने, दुखी बने आ जी, नज़ारा नहीं आ रहा, इंडिया जाना, इंडिया वर्गी जिंदगी कित्थे। इंडिया वाले कहिंदे ने हाए होए बाहर वर्गी जिंदगी कित्थे। हुण टेस्ट इंडिया विच है नहीं जां कनेडा च है नहीं, कनेडा च भी बहुत टेस्ट है, तुहाडा अपना टेस्ट चलिया गया। अमेरिका दे विच बहुत टेस्ट है, तेरा ही टेस्ट चलिया गया। अगला कहिंदा कोविड का इलाज करा लै, खाने च ते बहुत टेस्ट है, तैनू फील होण लग जाण, हवावां नू फील करें, दरियावां नू फील करें, कुदरत नू फील करें, चढ़दे सूरज नू फील करें, चंद्रमा नू फील करें, महसूस करें। ये तेरी प्रॉब्लम है, तैनू फील ही नहीं कुछ हुंदा, तू ताकी खोल के कदे बाहर वेखदा ही नहीं आकाश वल, तैनू बोर लगता है, तैनू तो चुगलियां वालियां चाहीदियां ने, पांच सत्त गवांढणा आउण, चुगलियां चलण, इहदे आ, इहदे आ, इहदे आ। तैनू इत्थों दे दरिया सोहणे कित्थे लगणे ने, कनेडा दे इत्थों दी हवा कित्थे सोहणी लगणी है। साडे शीशे साफ करन वाले ने, शुद्ध सारा कुछ खाना पीना हुंदा है, वातावरण बड़ा सोहना हुंदा है, तुरीए वॉक करिए बड़ा कुछ वधिया भी हुंदा है उन्हां देशां च, पर साडे शीशे माड़े पाए हुंदे है, साडे दिमाग च इक्को चीज़ ही फिट बैठी हुंदी है, ना जी कुछ नहीं जी, कुछ नहीं जी। वीरो अपना नज़रिया वधिया बनाओ। मेरा अपना जिंदगी दा एक्सपीरियंस है कि मैं जदों भी आउट ऑफ कंट्री जांदा सी ना, मैं नरक भोगदा सी, मैं कहिंदा हुंदा सी हाए ओए कदों मैं इंडिया जावां, कदों मैं अपने घर जावां, कदों मैं अपने घर जावां। मेरा नज़रिया ही इस भी यार इंडिया इत्थे आराम नाल रहिंदे आ, आनंद नाल अपना घर है, अंदर वड़ गए गेट बंद है, कोई आवे जावे अपने रिलैक्स रहीदा, मर्जी नाल बैठो, बैठ के आराम नाल लत्तां सिद्धियां करके रिलैक्स हो के इदां रहीदा सी। बाहर जाने ते लोग हुंदे ने आले दुआले, उवें रह नहीं सकते, बह नहीं सकते, उवें हस नहीं सकते, उवें खुल के नहीं जी सकते। हुण उही अमरीका है, उही कनेडा है, उही ऑस्ट्रेलिया है, मैं अपना नज़रिया बदल लिया, मैं इत्थों वांगू उन्हां नूं भी अपने दोस्त बना लिया, जो इत्थे सच है उत्थे भी सच है। जे इत्थे कोई सीरीयल वेखी दा उन्हां नूं कहिंदा तुहाडा टीवी कित्थे है बई, अगला कहिंदा आ पिया जी चलो वेखीए, उत्थे भी जी लग गया। खुल के कह दी दा इदां दा खाणा खाईदा भी लिआओ बनाओ, इदां दा बनाउणा, इत्थे भी अपने ही ने, उत्थे भी अपने ही ने, अपणिआं च जी लगदा सी उन्हां नूं भी अपने बना लईदा, उन्हां नूं कहिंदा चलो वॉक करके आईए, चलो तुर के आईए। मतलब नज़रिया बदल गया, हुण मैनूं भी वधिया लगण लग गया। मैनूं कित्थे लगदा हुंदा सी बाहर नरक है, इंडिया ही वधिया है। शुक्र है मैं दिन गिणदा हुंदा सी,
मेरे दो दिन हो गए, तीन दिन, कहिंदे आए तो कल दिन गिन भी लग गए, मेरे एक दिन घट गया, दो दिन घट गए, तीन दिन घट गए, मैं मसा 25 दिन पूरे करता सी, 26 दिन मैं मुड़े आउंदा सी, पर हुण मेरा मन हर थां ते लग जांदा है। समझ आ गई, ज्यौना आ गया, बंदा कहिंदा ज्यौना आ गया, कित्थे? इंडिया च, घर च नहीं, ज्यौना आ गया, हर थां ते ज्यौना आ गया, हर हालात विच ज्यौना आ गया तां ज्यौना आया, हर सिचुएशन विच ज्यौना आया तां ज्यौना आया। जिस तरह के भी हालात होण असीं जी लांगे तां ज्यौना आया। खुश रहना आया व्याह ते ढंग ते, मैं बड़ा खुश हुंना पैलेस च, मैं बड़ा खुश हुंना, नहीं, मैनू हर हालत विच खुश रहना आ गया। असल खुशी ये है, असल ज्यौना आ गया, जी लगता है हर थां ते, सिर्फ इंडिया च लगता तो मतलब फिर तो गल बनी ना, हर थां ते वधिया सारा कुछ ही। इहदी अपनी इंडिया की क्वालिटी है, कनेडा अमेरिका की अपनी क्वालिटी है, वो अपनी जगह कमाल ने, ये अपनी जगह कमाल ने, कंपैरिजन नहीं करना किसी किसी नाल, बट बहुत वड्डी प्रॉब्लम है जो एक दूजे नूं कंपैरिजन करते हैं। मैं जिवें अगे भी एक क्लिप च कहा सी भी जो राजस्थान विच है वह दिल्ली नहीं लभना, जो दिल्ली विच है वह राजस्थान नहीं लभना। हर एक की अपनी अपनी क्वालिटी है। तेरे को राजस्थान वेखण वाला नज़रिया हो, तेरे को दिल्ली आया तो दिल्ली वेखण वाला नज़रिया हो, तेरे को कनेडा गया तो कनेडा च रहण की अकल हो, इंडिया आया तो इंडिया च रहण की अकल हो। करके बाहर नूं साफ ना करते रहो, कई बार अपनी एनक ही खराब होंगी है। अपने आप में बदलो, चज सीखो। मैं जिहड़ी विच गल कीती है ना, खुश रहना आउंदा व्याहवां ढंगां च नहीं, हर वेले तां असल तैनूं रहना आउंदा, ज्यौना आउंदा हर हालत विच तां ज्यौना आउंदा। कितों भी जी ला लैंदे हां जी असीं, ते हर थां ते साडा जी लग जांदा, असीं हर थां दी हवा नाल दोस्ती पा लैंदे हां, हर थां नाल असीं दोस्ती पा लैंदे हां। नवीं सवेर का नवा सुनेहा अज इन्ना ही, कल फिर गल करते हैं। राजी बाजी रहो, चढ़ती कला चलो, मस्त रहो, खिड़े रहो। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की।